हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए एक और नया ट्रैक्टर। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, देखते हैं कौन सा ट्रैक्टर निकलता है बॉक्स से। तो इस बॉक्स को करते हैं अनबॉक्स और देखते हैं कौन से वाला ट्रैक्टर निकलेगा। ये देखिए हमारा नया ट्रैक्टर, ये निकला जॉन डियर, ग्रीन कलर में जॉन डियर ट्रैक्टर। ये देखिए ट्रैक्टर विद ट्रॉली, कितना बढ़िया कलर। ट्रैक्टर साथ में ट्राली है। अच्छा बोलो, ट्रैक्टर साथ में ट्रॉली। ये देखो फाइबर का बना हुआ ट्रैक्टर। और इसको हम लोग इसका कवर हटाते हैं। अब ये देखिए, ये इसका कवर लगा हुआ, इसको कवर को हटाएंगे। ये है हमारा जॉन डियर ट्रैक्टर ग्रीन कलर में। जी है इसकी ट्रॉली। ये देखिए, ये भी फाइबर की बनी हुई ट्रॉली, काफ़ी सॉलिड मजबूत है ये। और ये हमारा ट्रैक्टर, ये देखिए कितना बढ़िया लुक है इसका, काफ़ी प्यारा कलर जॉन डियर का। स्टीयरिंग भी इसका वर्क कर रहा है। और ये इसकी ट्रॉली इसके साथ अटैच हो जाएगी।